अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करना सब खैरियत नाल हो। आज जैसा ना व्लॉग है एयरपोर्ट अपना अपना सारा प्रो कैमरा मैन के अपने साथ फायर वर्क दिखा है स्पीड करने की वेट जी स्टार्टिंग करने हैं। चलो चलो लिए पहले स्पार्क देने नहीं स्पार्क देने हैं तो बंद कर दीजिए अभी क्या है ऐसे करना लो आइला लिया लीना ठीक है लीना इधर आ मार को इधर आ तू आ जा हाँ कीप द कैमरा सही मारी ना लगी मैं सेंड करिए अरे मैं पूरा पूछा पूछा सर उतरे सर ना लाओ जाओ दीना लो अले ये दो नहीं अन्य दूर अदु कई बार फॉल्टी होने वो ही ना ऊपर जाओ कोई बात राइट है ये रो मत बूटी को चला तुम कम है फिर भी फिर भी
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब? ठीक है, उम्मीद करने से ठीक है। तो दोस्तों असा फायर करने आते हैं, तो लाइक करो, सब्सक्राइब और शेयर करो। तो दोस्तों इस वीडियो ए गोली छोड़ दिया, ये इतने सारे छोड़ दिए। दुआ में याद रखे, जो भी याद रखेगा दोस्तों। अल्लाह हाफिज। पता नहीं सही भी है या पुट्ठा हो। चल हम जिस तरह याद Adam come in.